नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो हल्दी टच कफ सारप का रिव्यू। हल्दी टच कफ सारप कंप्लीटली आयुर्वेदिक है। ये सर्दी, खांसी, गले की खराश के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये महावीर मार्केटिंग का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, इसमें है अडुलसा, कंटकरी, खदीरसाल, जस्टिमद, हळद, शुंठी, तुलसी, मिरी, मेंथॉल, जावकर, कैंपर, पेपरमिंट ऑयल, नीलगिरी तेल। दोस्तों, ये ड्राई कप और वेट कप दोनों के लिए भी फायदेमंद है। ये बलगम को पतला कर उसे बाहर निकलने की बेमिसाल दवा है। दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखेगा फेफड़ों का इमेज और ईएमएम का लोगो। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल हल्दीरास कप सिरप खरीदा है। दोस्तों, ये नॉन सेडेटिव फार्मूला है। ये सेफ है, इफेक्टिव है, कॉस्ट है सिर्फ 70 रुपीज़ फॉर 100 ml। दोस्तों, इसकी मात्रा है 1 चम्मच 3 या 4 बार बच्चों के लिए, 2 चम्मच 3 या 4 बार वयस्क के लिए। इस्तेमाल करने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिलाएं। इसको प्रेगनेंसी में उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, ये चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।